हेलो एवरीवन। आज की अपनी इस क्लास में हम सीखेंगे एनिमल्स नेम हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में, वो भी विद स्पेलिंग। इसलिए बच्चों आज की अपनी क्लास काफ़ी इम्पोर्टेंट और नॉलेजफुल होने वाली है। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग जल्दी से एक प्यारा सा लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। लॉयन, Lion, लॉयन। लॉयन मीन्स शेर। वॉल्फ, WOLF, वॉल्फ। वॉल्फ मीन्स भेड़िया। रैबिट, RABBIT, रैबिट। रैबिट मीन्स खरगोश। एलिफेंट, ELEPHANT, एलिफेंट मीन्स हाथी। माउस, MOUSE, माउस। माउस मीन्स चूहा। डंकी, DONKEY, डंकी। डंकी मीन्स गधा। sheep, SHEEP, sheep। sheep मीन्स भेड़। क्रोकोडाइल, CROCODILE, क्रोकोडाइल मीन्स मगरमच्छ। बियर, BEAR, बियर। बियर मीन्स भालू। टाइगर, TIGER, टाइगर मीन्स बाघ। पोर्क्यूपिन, PORCUPINE, पोर्क्यूपिन मीन्स शाही। कैमल, CAMEL, कैमल। कैमल मीन्स ऊंट। रिनोसरस, RHINOCEROS, रिनोसरस मीन्स गैंडा। कंगारू, KANGAROO, कंगारू मीन्स कंगारू। पिग, PIG, पिग। पिग मीन्स सुअर। काऊ, COW, काऊ। काऊ मीन्स गाय। याक, YAK, याक। याक मीन्स याक। गोट, GOAT, गोट। गोट मीन्स बकरी। पांडा, PANDA, पांडा। पांडा मीन्स पांडा। गोरिल्ला, GORILLA, गोरिल्ला मीन्स बनमानुस। डॉग, DOG, डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता।
cheetah, CHEETAH, cheetah means cheetah. Monkey, MONKEY, monkey means बंदर. Hippopotamus, HIPPOPOTAMUS, hippopotamus दरियाई घोड़ा. Fox, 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 fox means लोमड़ी. Horse, HORSE, horse means घोड़ा. Python, PYTHON, python means अजगर. Cat, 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 cat means बिल्ली. Deer, DEER, deer means हिरण. Hen, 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 hen means मुर्गी. Zebra, ZEBRA, zebra means zebra. Giraffe, GIRAFFE, giraffe means giraffe. Buffalo, BUFFALO, buffalo means भैंस. Snake, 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 snake means सांप. Mongoose, MONGOOSE, mongoose means nebula. Squirrel, SQUIRREL, squirrel means गिलहरी. Turtle, TURTLE, turtle means कछुआ. Hyena, HYENA, hyena means लकड़बग्गा. Raccoon, RACOON, raccoon means raccoon. Koala, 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 koala means koala. Chameleon, CHAMELEON, chameleon means गिरगिट. Please like, share and subscribe. Thanks for watching.